जैसे ही आप एरोप्लेन का इमरजेंसी गेट खोलोगे तो ये एस्केप स्लाइड बाहर निकलेगी और लाखों रुपीस का रैप्टा आपके गाल पर लगेगा। अगर बिना कोई इमरजेंसी के मजे मजे में चेक करने के लिए खोला तो दरअसल ये है इवैक्यूएशन स्लाइड, जो इमरजेंसी में लोगों को प्लेन से निकालने के लिए बनाई गई है। इस स्लाइड को सिर्फ वापस बंद करने का खर्चा ऑलमोस्ट 10 लाख रुपीस है और टोटल कॉस्ट अप्रोक्स 25 लाख रुपीस। इतना ज्यादा महंगा होने की वजह यह है कि 6 से 25 सेकंड्स में ये स्लाइड खुल जाती है। 90 सेकंड्स तक आसपास लगी आग को भी झेल सकती है और डुअल लेन स्लाइड सिर्फ 1 मिनट में 70 पैसेंजर्स को उतार सकती है। इसीलिए दोबारा